देखो आज 2 साल बाद फाइनली मेरी जेल से जमानत हो ही गई है और इन 2 साल के अंदर इन सालों ने मेरी बहुत ही ज्यादा कुटाई की है यार। और चलो शुक्र है यार इन सालों ने घर जाने के लिए एक साइकिल तो दी है, वरना मैं घर कैसे जाता। और अपनी खराब हालत को ठीक करने के लिए मैं अपने दोस्त के सैलून में पहुंच जाता हूँ। और सैलून से निकला ही था तभी मेरे को पास में खड़ी एक गाड़ी बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है। फिर क्या मैं इसे लास्ट चोरी मानकर इसका लॉक तोड़कर गाड़ी को लेकर वहाँ से भाग चलता हूँ। और ये शहर छोड़ने से पहले मुझे पुलिस वालों से बदला लेना था, इसलिए उनकी रहने की जगह पे पहुँच जाता हूँ और उनकी सारी पुलिस वाली गाड़ियों को उड़ा देता हूँ। और जब तक वो ये बात सुने तब तक मैं रेलवे स्टेशन भागने की तैयारी कर लेता हूँ। और वहाँ पर ट्रेन भी आ चुकी थी और मेरे बैठते ही ट्रेन चल पड़ती है। पुलिस वाले मेरे को थोड़ी ना पकड़ पाएंगे यार। बाकी तुम लोग लाइक सब्सक्राइब कर देना।